मैंने नहीं सोचा था कि डोमिनोज से पिज्जा मंगाना मुझे इतना भारी पड़ जाएगा। तो बात कुछ ऐसे कि आज मैं अपने घर पे नहीं गया था खाना खाने के लिए, तो मैंने ऑनलाइन पिज्जा ही ऑर्डर कर दिया। पहले आप सभी को पता है कि मैं अपने फॉलोअर्स का नाम लेता हूँ अपने ब्लॉग में। तो पहला नाम है क्यूट गर्ल 00122424 और दूसरा नाम है अजय राजपूत 006। वो डिलीवरी वाले भैया भी आ चुके हैं और मैंने इनकी पेमेंट की और आ गया मैं अपनी दुकान के अंदर। और मैं क्या देखता हूँ, इन लोगों ने मुझे सॉस ही नहीं दी, चूना लगा दिया। वेल दोस्तों, अब हम करते हैं अपने पिज्जा की अनबॉक्सिंग। पिज्जा की अनबॉक्सिंग करने के बाद पिज्जा की हालत कुछ ऐसी थी, आप देख सकते हो। कैसा पिज्जा लग रहा है वो मुझे कमेंट में जरूर बताना।